हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट और मैं भी एकदम मस्त हूँ। सो गाइस, आज मैं लंच में बनाने जा रही हूँ लहसुनी आलू। तो मैंने सोचा आपके साथ भी उसकी रेसिपी शेयर किया जाए। ये बिल्कुल सूखे आलू बनते हैं, ग्रेवी वाले नहीं होते हैं और आप इसे चावल दाल या फिर चपाती के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं। सो चलिए बनाते हैं और आपके साथ भी उसकी रेसिपी शेयर करते हैं। और हाँ, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगेगा, आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को बहुत सारा प्यार दीजिएगा। सो चलिए बनाते हैं। लहसुनी आलू बनाने के लिए सबसे पहले जो बेबी पोटैटो होते हैं इसको बॉईल करके अच्छे से छील लूँगी। उसके बाद ये जो मसाले हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, कसूरी मेथी, गरम मसाला, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, लहसुन, धनिया और हरा मिर्च है, इन सब को मैंने प्लेट में निकाल लिया जितना मुझे यूज करना है। और ये साबुत जीरे हैं। तो सबसे पहले क्या करूँगी कि जो लहसुन है उसको मैं किसी चॉपर में या इसको क्रश करना है। बिल्कुल पेस्ट नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरा करना है। अगर आपके पास अदरक है तो अदरक भी आप इसके साथ ही यूज़ कर लेंगे। मेरे पास अवेलेबल नहीं था तो मैं हरा मिर्च और लहसुन को किया है और थोड़ा सा मैं जिंजर गार्लिक पेस्ट यूज़ करूँगी। तो उसको निकाल ली हूँ मैं प्लेट में। अब देख सकते हैं कि यहाँ पे मैं लहसुन और हरा मिर्च को क्रश कर ली हूँ। बिल्कुल दरदरा करना है, बिल्कुल बारीक नहीं, पेस्ट नहीं बनाना है। ये रेडी हो गया है। अब मैं एक कढ़ाई लूँगी और उसमें ऑयल डाल के 2 स्पून ऑयल लूँगी, मस्टर्ड ऑयल यूज करूँगी। उसको गरम कर लिया है। अब इसमें मैं जीरा डालूँगी, हाफ स्पून जीरा ऐड करूँगी। और जीरा जब मेरा रेड हो जाएगा तो मैं इसके अंदर जो मैंने क्रश किया था ये अपना लहसुन और हरा मिर्च, इसको मिक्स करके इसको अच्छे से भून लूँगी। आप देख सकते हैं। अब मेरे पास अदरक नहीं था तो मैं इसमें थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट हाफ स्पून के अकॉर्डिंग यूज करूँगी। तो मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर दूँगी और इन सब को मैं अच्छे से भून लूँगी। जब बिल्कुल रेड हो जाए, ब्राउन कलर में हो जाए, तब मैं इसके अंदर जो मेरे बेबी पोटैटो जो बॉईल किया हुआ था उसको ऐड करूँगी और इसको अच्छे से फ्राई करूँगी। अभी मैं इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट हाफ स्पून ऐड की हूँ। आप देख सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे अपना जो मेरा बॉईल किया हुआ बेबी पोटैटो है इसको मैं इसमें मिक्स करके और अच्छे से इसे 3 to 4 मिनट्स के लिए इसको अच्छे से भूनूंगी। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल हल्के हाथों से आपको भूनना है ताकि क्योंकि ये बॉयल है तो ये टूट ना जाए। अगर आपके पास बड़ा आलू है, अगर बेबी पोटैटो नहीं है तो आप जो मीडियम साइज़ के आलू होते हैं उसको भी बारीक मतलब 2 कर सकते हैं। अब इसमें मैं धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, ये सब कुछ मैं हाफ स्पून के अकॉर्डिंग ली हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ करेंगे। ये रेड चिली पाउडर मैंने ऐड कर दिया है और इसे भी अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। आप देख सकते हैं और बिल्कुल हल्के हाथों से ही मिक्स करना है। ये मेरे मिक्स हो गए हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक टेस्ट के अनुसार अपना नमक डालूँगी। ये नमक ऐड कर दिया मैंने इसके अंदर। अब मैं यहाँ पे जब नमक मिक्स हो जाएगा तब मैं गरम मसाला और कसूरी मेथी को क्रश करके इसमें मिक्स कर लूँगी। और मिक्स करने के बाद इसको अच्छे से चलाने के बाद इसे 2 मिनट के लिए मैं ढक के पकाऊँगी। अब ये मेरा आलू बन गया है। अब इसको अच्छे से निकाले और धनिया से मैंने गार्निश कर लिया है। अगर आपको ये लहसुनी आलू पसंद है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए बाय। कल फिर मिलेंगे किसी और रेसिपी के साथ। थैंक यू।